हमारे बाबा के जो संगत आई थी 16 का भंडारा था, तो वो कह रहा था मैं ट्रैक्टर लेना है। बाबे ने वचन दे दिया अभी ट्रैक्टर ले गया बेटे। तो यहाँ बाबे के जो मत्था टेकने आता है, श्रद्धा का फल पाता है, उसने ट्रैक्टर ले लिया और आज बाबा के मत्था टिकाने आया है यहाँ। और वो ट्रैक्टर वाला वो बेटा इधर देखो, वो बेटा ट्रैक्टर वाला है अभी लेके आया। ये है बाबा की जय बाबे दी। देखो ट्रैक्टर दियाँ सारे बधाइयां, बाबा हुणी ट्रैक्टर ले गया जी बत्थे चल। हाँ भाई है भाई, सारे की होनी चाहिए वीडियो। तुम खड़ जो खिचाउनिया था वीडियो बनाई जाना, फोटो क्यों भेजना। चिंता ना करो, सारे की आओगी वीडियो। बाबे की कृपा है सब भाई। ये ट्रैक्टर लेके आए हैं, सबको बधाई हो ट्रैक्टर की। ये सारे हैं ट्रैक्टर की वीडियो बना रहे हैं। ये हमारे हैं जो इधर देखो, ये फोटो खींच रहा है। ये ढोल लेके हैं भाई। सोनाली का ट्रैक्टर है भाई, 745 है, नया है, अभी लेके आया भाई। इसको हो गया शायद आधा घंटा हो गया लेके ट्रैक्टर आई।